बटुक एक संतुष्ट और खुशमिजाज भालू था जो जंगल के किनारे रहता था। उसे जो मिलता उसी में खुश रहना उसकी आदत थी। एक दिन उसने देखा कि कुछ बच्चे दूसरों की चीजें देखकर उदास हो रहे थे। वे कहते थे कि उनके पास कम है। बटुक ने उन्हें पास बुलाया और समझाया कि खुशी चीजों से नहीं, मन से आती है। उसने बताया कि जो हमारे पास है उसकी कद्र करना ही संतोष है। बटुक ने बच्चों को अपने आसपास की सुंदरता दिखाई, पेड़, पक्षी और दोस्ती। बच्चों ने महसूस किया कि वे पहले से ही बहुत भाग्यशाली हैं। अब वे शिकायत कम और मुस्कान ज्यादा करने लगे। नैतिक संतोष में ही सच्ची खुशी छिपी होती है।